अस्सलाम वालेकुम। मेरे पास ये प्राइम आई थी ठीक होने के लिए। इस प्राइम का ये वाला गत्ता ये टूट गया था, बिल्कुल ख़त्म हो गया था। आप गत्ते को चेक कर सकते हैं, यह चेक कर सकते हैं। ये देखिए ये हाल हो गया था इसका, ये टोटल टूट गया था। ये हमने रिपेयर की है, इसके अंदर नया गत्ता लगा दिया है, आप चेक कर सकते हैं। बाकी हमने इसकी फ़िटिंग कर दी है, इसकी फ़िटिंग कर दी है हमने। अब कस्टमर को कहेंगे कि आके ले जाएं। बाकी इसकी यहाँ पे फ़िटिंग है, ये कम ज़्यादा कर सकते हैं आप। यहाँ से बच्चे को लिटाना चाहें तो लिटा भी सकते हैं, इसकी मज़ीद नीचे हाइट करनी चाहें तो वो भी कर सकते हैं। चेक कर सकते हैं, बिल्कुल बच्चा लेट जाएगा। अगर बच्चे को आपने बैठाना है तो इसको ऊपर करें, ये चेक करिए। शुक्रिया।